हेलो गाइस, आ गए हम एक और नए वीडियो के साथ। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं ऑडियो लैब के एक बहुत ही दिलचस्प अपडेट के बारे में, जो कि शायद हम बहुत ही समय से इंतज़ार कर रहे थे। इसका ऑडियो लैब में दोस्तों आ गया है कस्टम साउंड इफेक्ट का अपडेट। जी हाँ दोस्तों, कस्टम साउंड इफेक्ट। तो कस्टम साउंड इफेक्ट का मतलब जान लीजिए आप, जैसे कि आप खुद अपनी मर्जी से गैलरी से चूज करके कस्टम साउंड इफेक्ट लगा सकते हैं। जी हाँ, तो ये बहुत ही दिलचस्प अपडेट आया ऑडियो लैब में। तो इस अपडेट के बारे में और अधिक जानने के लिए आपको इस वीडियो को पूरा देखना होगा। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी अवश्य कीजिएगा, ताकि उन्हें भी इस अपडेट के बारे में पता चल सके। और हाँ दोस्तों, व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप आपके लिए अवेलेबल हैं, क्रिकेट के लिए भी और टेक्नोलॉजी के लिए भी। तो जिसमें भी आपको जुड़ना हो, आप हमारे यूट्यूब चैनल के अबाउट पेज में जाएं और वहां से आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हम आपको अपने ग्रुप में ज़रूर जोड़ेंगे। तो चलिए इसी के साथ करते हैं इस वीडियो को शुरू। तो गाइस, आ गए हम अपने फ़ोन के स्क्रीन पर और चलते हैं ऑडियो लैब में और देखते हैं वो क्या है नई अपडेट और उसको हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं। तो ये ऑडियो लैब एप्लीकेशन, इसको मैं ओपन करता हूँ। Audio Lab. Text to speech. Row 6. Column 1. Add SFX. Row 5. Column 2. तो जो नई अपडेट है, जैसा कि आपने टाइटल में देख ही लिया था, कस्टम साउंड इफेक्ट की है। तो हम चलेंगे ऐड साउंड इफेक्ट में। बैटरी लेवल 7। Audio Lab. Navigate up. Button out of print. माफ़ कीजिएगा दोस्तों इसके लिए। तो हम आ चुके हैं साउंड इफेक्ट में। अब यहाँ पे हमें एक रिकॉर्डिंग कर लेनी है, चूज़ कर लेनी है। हम कुछ भी कर सकते हैं, या अपनी तरफ से भी रिकॉर्ड कर सकते हैं और चूज़ भी कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं अब एक रिकॉर्डिंग कर लेता हूँ। Record. 1 minute. Stop. Start recording button. नमस्कार दोस्तों, ये रिकॉर्डिंग मैं ट्रायल के लिए कर रहा हूँ। थैंक यू सो मच। Restart. Pause. Save. तो Add sound effect. Preparing on top. Start recording on bottom. Progress bar 100%. Add sound effect. Navigate up. Button. तो दोस्तों, मेरी रिकॉर्डिंग हो चुकी है और अब मैं आपको ये रिकॉर्डिंग सुना देता हूँ और वहाँ रोक दूंगा जहाँ पे मुझे इफेक्ट लगाना होगा कस्टम। Add sound. तो Audio. Play. Button. मैंने प्ले करता हूँ। नमस्कार दोस्तों, ये रिकॉर्डिंग मैं ट्रायल के लिए कर रहा हूँ। बस, तो मुझे यहाँ पे रोकना है। अब यहाँ पे मुझे वो इफेक्ट लगाना है। तो यहाँ पे कस्टम में जाने से पहले मुझे यहाँ पे ऊपर सारे इफेक्ट मिल रहे हैं, ये देखिए। Wave. Applause. Beep. Boy. ताली, बॉइन, Drum. ड्रम, Duck. Evil laugh. evil laugh, Explosion. एक्सप्लोजन। Fail. तो कई तरह के इफेक्ट हमें मिल रहे हैं यहाँ, लेकिन हमें जाना है कस्टम में। Falling. हम सबसे नीचे चलेंगे। Cloud. Rain. Thunder. Stop recording. Save. Custom. जी हाँ, तो सबसे नीचे आता है कस्टम। तो मैं कस्टम में जाऊँगा, कस्टम पे मैं क्लिक करूँगा। Select new custom SFX audio. Max 20-second duration supported. तो इसमें Space. कहा Edit box. सिलेक्ट न्यू कस्टम ऑडियो, मैक्सिमम 20 सेकंड तक का होना चाहिए। 20 सेकंड का ये सपोर्ट करता है। तो चलिए, मेरे पास यहाँ पे सारी ऑडियो लिस्ट आ चुकी है। Team India. Check. Check box. Page 2. Check. Page 1. If a message ringtone bar, if a notification tone bar, SMS tone bar, notification sound bar, message tone .mp3. तो मैं इसे सिलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद बैक बटन के नीचे हमें ओके बटन मिलता है। तो मैं उस पर ओके बटन पर क्लिक कर देता हूँ। 3 minutes. 15 seconds. Stop. Done. Button. जी हाँ, डन बटन, माफ़ कीजिए, ओके नहीं, डन बटन मिलता है हमें। डन बटन पर क्लिक करूँगा। Select max 20 second or min 1 second audio clip for custom SFX. Play. But तो रात के आगे 12 बजे। देखेंगे स्वाइप। space slash space रात slider 0. रात Okay. यहाँ पे जो स्लाइडर है, इससे आप इसका वॉल्यूम घटा बढ़ा सकते हैं इफेक्ट के लिए।
button. और सिंपली ओके कर देना है। Creating custom clip on top. Start recording on bottom. All done. Use your custom clip. Add sound effect. Custom. दोस्तों यहाँ पे इसने कहा ऑल डन, यू विल यूज़ योर कस्टम क्लिप। तो मेरी कस्टम क्लिप क्रिएट हो चुकी है और अगर मैं अभी बिना बैक हुए कस्टम पे क्लिक करूँगा तो मेरी कस्टम इफेक्ट लग जाएगा यहाँ पे। तो मैं करता हूँ कस्टम पे क्लिक, ये देखिए लग गया है। तो अब मैं आपको सुना देता हूँ ऑडियो। Audio lab. Switch. Play. ये देखिए, तो मैंने पूरी ऑडियो में ही कस्टम क्लिप लगाया क्योंकि मैंने शुरू से वहाँ पे क्लिक कर दिया था, इसलिए तो ये शुरू से ही लग चुका है। तो आपको क्या करना है, पहले ऑडियो प्ले करना है और जहाँ भी इफेक्ट लगाना है ऑडियो को पॉज करें, कस्टम में जाएं, क्लिप क्रिएट मतलब आप अपना ऑडियो चूज़ करें और डन करें। उसके बाद ओके करें। ध्यान रखें कि वो ऑडियो 20 सेकंड से कम का होना चाहिए जो आप क्लिप बनाना चाहते हो। तो डन करने ओके करने के बाद वो कस्टम पे क्लिक करें और कस्टम इफेक्ट लग जाएगा आपको। तो ये थी आज की वीडियो दोस्तों। आई होप आपको ये अपडेट बहुत पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। और शेयर करने के बाद हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाएं, क्योंकि 88% लोग हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं और वीडियो को सिर्फ देख लेते हैं और चले जाते हैं। तो ऐसा बिल्कुल ना करें। ये वीडियोस ये जो हम मेहनत कर रहे हैं आपके लिए ही कर रहे हैं। तो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करके जाएं। तो मिलेंगे किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you.